angular momentum in the case of rotation about fixed axis. We have studied in the section that the angular momentum of system of particles is already known from there that the time rate of total angular momentum of the system of particles about a point is equal to total external torque on the system taken out of the standpoint. That means the dl vector by it equals to tau external. Do we have a balance? Okay, usko sentence form mein liya hai. So when the total external torque is zero, the total angular momentum of system is conserved. A zero hai. Matlab derivation zero. Derivation zero matlab this quantity. L equals to what? Constant. We now wish to study angular momentum in the special case of rotation about a fixed axis. Okay, now हमें क्या करना है? स्टडी करना है किसका? फटाफट एंगुलर मोमेंटम इन द स्पेशल केस ऑफ रोटेशन अबाउट विच एक्सिस. द जनरल एक्सप्रेशन फॉर द टोटल एंगुलर मोमेंटम ऑफ द सिस्टम ऑफ एन पार्टिकल इज कैपिटल एल वेक्टर इक्वल्स टू समेशन आरआई वेक्टर क्रॉस पीआई वेक्टर. इंडिविजुअल पार्टिकल का टॉर्क है टाउ आई. सबका समेशन कर देंगे तो क्या मिल जाएगा? ओके दैट्स नॉट द इंडिविजुअल पार्टिकल का मोमेंटम है एंगुलर मोमेंटम है not only momentum, not only not a torque, it's a individual particle's angular momentum. What is that? Ln. ऐसे हर एक individual particles के momentum का क्या करेंगे? Summation. You will get total angular momentum. We first consider the angular momentum of a typical particle of the rotating rigid body. We then sum up the contribution of individual particles to get L vector of whole body. So for a typical particle, अगर कोई एक particle के लिए बात करें, then L vector equals to which vector? R cross P. Now as in last session को वापस conclude करते हैं. ऐसे plan में, यहाँ पे center में क्या था? C. और यहाँ पे कौन था? P. Then याद आ रहा है? और origin कहाँ था? नीचे. तो हमें कौन सा vector चाहिए था? R vector equals to OP vector. But this OP vector is nothing but C vector plus CP. तो आया R equals to OP OC plus CP. Already last session में हमने ऐसा figure दा रहा है पूरा shape बनाया था ऐसे rotate हो रहा था. P vector equals to which vector? MV vector. P vector equals to MV vector. Now आपने बोला L vector equals to R vector cross P vector. That is equals to R vector equals R vector sorry R vector की values रखे तो क्या लाए थे अभी OC vector plus CP vector cross P vector की value रखे तो now MB का multiplication किसके साथ फिर बीच में MB का cross multiplication किसके साथ आ गया समझ में. Now the magnitude of the linear velocity v of the particle p at is given by p equals to what? R omega. याद आ रहा है? Oh, sorry. Is given by v equals to what? R omega. Where r is the perpendicular distance. Is the length of CP or a perpendicular distance of p from the axis of rotation. Now v vector is tangential at the p to the circle which the particle the whole body as it rotate हो रही हो. तो उस प्लेन में उसको परपेंडिकुलर प्लेन में पार्टिकल कौन सा मोशन परफॉर्म कर रहा है? रोटेशनल. तो किसी पॉइंट पे उसका वेलोसिटी कौन सी डायरेक्शन में होता है? उस सर्कल जो घूमने वाला है उसकी कौन सी डायरेक्शन में? टेंजेंशियल डायरेक्शन. यूजिंग द राइट हैंड रूल वन कैन चेक दैट सीपी क्रॉस वी इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस. ओके वी टेंजेंशियल डायरेक्शन में और सी यहाँ पे था. याद आ रहा है वो नीचे था पी यहाँ पे था. सीपी और वी एक ही प्लेन में है वो दोनों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन प्लेन को कहा होगा परपेंडिकुलर. याद आ रहा है ना क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ऑलवेज दो वेक्टर को परपेंडिकुलर होता है. दैट मींस कि ये दोनों को परपेंडिकुलर हो वैसा तो क्या है एक्सिस. ये एक्सिस की डायरेक्शन में क्या मिलेगा? सीपी क्रॉस वी एंड द यूनिट वेक्टर अलोंग द फिक्स्ड एक्सिस. सपोज इसको हम जेड एक्सिस ले लेते हैं तो उसका यूनिट वेक्टर क्या आता है? के कह रहे देन सीपी क्रॉस एमवी इक्वल्स टू सीपी क्रॉस एमवी वेक्टर इक्वल्स टू हम CP का मैग्नीट्यूड रखते R परपेंडिकुलर और MB का MB और डायरेक्शन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो डायरेक्शन के लिए क्या रखा ये वेक्टर दैट इज यूनिट वेक्टर. अब V इक्वल्स टू व्हाट?
एज वी नो दैट आर परपेंडिकुलर ओमेगा, अभी देखा था ओमेगा आ रहा है, आर ओमेगा, आर परपेंडिकुलर यहाँ पे भी है, बी में भी आएगा, आर ओमेगा रखोगे तब, और यहाँ पे भी है, तो आर परपेंडिकुलर क्या हो गया, आर परपेंडिकुलर स्क्वायर एम का एम ओमेगा एंड एन. Similarly, we can check the OC vector cross V vector is perpendicular to fixed axis. How? बस देखते हैं. यहाँ पे O था, ऊपर की ओर जा रहे हैं तो क्या आ रहा था? OC और V ऐसे क्या था? Tangential. ओके, और ये दोनों भी एक दूसरे को क्या है? Perpendicular. ये उसी plane में था. अब ये दोनों का perpendicular मतलब cross multiplication दोनों को perpendicular होगा, तो ऐसे आएगा. मतलब कि जाहिर सी बात है कि ये जो OC है वो किसके डायरेक्शन में? ओमेगा के डायरेक्शन में. इसलिए OC क्रॉस V करोगे तो ये ओमेगा की डायरेक्शन है, तो ये दोनों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जो आएगा दैट इज परपेंडिकुलर टू व्हाट? ओमेगा. मैंने बोला है वैसे दो वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन ऑलवेज अपने मल्टीप्लिकेशन जो आंसर आता है दैट इज परपेंडिकुलर टू इंडिविजुअल. ओमेगा क्रॉस V करोगे डायरेक्शन के लिए, ओमेगा मैंने कैसे ले लिया, ओमेगा का डायरेक्शन क्रॉस V करोगे तो उसका जो आंसर आएगा वो ओमेगा का क्या रहेगा? And so the part L of L vector along the fixed axis. And so LZ, then LZ equals to CB cross क्या आया था? MB. अभी ये जो part है ना वो तो कौन सी एक्सिस को perpendicular मिला? Fixed axis. तो हमने बोला था previous case में कैसे perpendicular वाले component we are not going to consider. याद है ऐसे लिखा था L में दो component L perpendicular, L parallel. उसमें से हमने L parallel लेने वाले हैं, L perpendicular लेने वाले नहीं है. ओके, नाउ ए पैरेलल कंपोनेंट्स में हमें कौन सा कंपोनेंट मिला? सीपी क्रॉस एनवी में वाला कंपोनेंट मिला. पैरेलल था कौन सी एक्सिस को? एक्सिस ऑफ रोटेशन. और उस एक्सिस ऑफ रोटेशन को हमने क्या नाम दिया था? जेड. तो सीपी क्रॉस एनवी को हमने क्या बोल दिया? एल जेड. और उसका वैल्यू भी रख दिया आगे जो प्रूव किया भाई. एंड सो एल इक्वल्स टू आपका जो आंसर आएगा दैट इज एल इक्वल्स टू एल जेड प्लस ओसी क्रॉस एनवी. आप यहाँ पे थे, इस कंपोनेंट को आपने क्या बोल दिया? एल जेड. तो हम कह सकते हैं एल वेक्टर इक्वल्स टू एल जेड वेक्टर प्लस ओसी क्रॉस एमवी. आ गया वो फॉर्मूला. वी नोट एल जेड इज पैरेलल टू द फिक्स एक्सिस बट एल इज नॉट. ओके, ये एल जेड पैरेलल एक्सिस को बट दिस एल इज नॉट. व्हाई? इट इज मेड फ्रॉम टू कंपोनेंट, पैरेलल कंपोनेंट एंड अदर परपेंडिकुलर कंपोनेंट. आई समझ में? और एक पैरेलल कंपोनेंट है, दूसरा परपेंडिकुलर कंपोनेंट है, तो उसका खुद का डायरेक्शन ऐसे आएगा. बट एक्सिस तो हमारा ऐसे है, एक्सिस और ये दोनों एक डायरेक्शन में हुए कि नहीं? हुए या नहीं? नहीं हुए. मैं हुए कि नहीं ऐसे ऐसे फॉर्म में पूछता हूँ कि जैसे आप हुए बोलो. कहाँ हुआ? देखो आप सुन रहे हो या फिर इधर बैठे हो. पैरेलल कंपोनेंट है, ये कौन सा कंपोनेंट है? परपेंडिकुलर. ये दोनों का रिजल्टेंट कंपोनेंट आएगा क्योंकि दोनों कंपोनेंट का समेशन है. और एक्सिस ऐसे डायरेक्शन में, दोनों पैरेलल हो गए कि नहीं हुए? ठीक. अब जितना अभी फोर्स किया डांटने के बाद उतना ऐसे भी फोर्स दिया करो माइंड को, डांटते तभी फोर्स देते. तो यहाँ पे क्या लिखा है? एलजेड इज पैरेलल बट, आया समझ में? इन जनरल फॉर अ पार्टिकल एंगुलर मोमेंटम एल इज नॉट अलोंग दी. यहाँ पे जो बोला था उसको इन जनरल ही बोल दिया कि एंगुलर मोमेंटम एल वेक्टर इज नॉट अलोंग दी एक्सिस ऑफ रोटेशन. बट फॉर प्रैक्टिस एल वेक्टर एंड ओमेगा वेक्टर आर नॉट नेसेसरीली पैरेलल. उसका दूसरा मीनिंग ऐसा हो सकता है कि प्रैक्टिस बोल गया फॉर एनी पार्टिकल, ओके, दोनों एक दूसरे को पैरेलल हो दैट इज नॉट नेसेसरी. कंपेयर दिस विद द कंसेप्ट, सॉरी कॉरस्पॉन्डिंग फैक्ट ऑफ द ट्रांसलेशन. ट्रांसलेशन मोशन में अगर बात करें तो याद है एल मतलब एंगुलर मोमेंटम. तो ट्रांसलेशन में एल मतलब क्या था? मतलब कि एंगुलर मोमेंटम जैसा क्या था? मोमेंटम. और यहाँ पे ओमेगा मतलब एंगुलर वेलोसिटी, तो वहां पे क्या था? वेलोसिटी. विच इज ए फॉर्मूला था, मतलब कि ए पी और बी ऑलवेज सेम डायरेक्शन में थे क्योंकि मास का तो कोई डायरेक्शन है ही नहीं. तो ट्रांसलेशन से एकदम उल्टा मिला. ट्रांसलेशन में वेलोसिटी की डायरेक्शन में क्या होता है? मोमेंटम. बट यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी की डायरेक्शन में एंगुलर मोमेंटम ना भी हो, इट इज नॉट नेसेसरी. कंपेयर दिस विद द कॉरस्पॉन्डिंग ऑफ ट्रांसलेशन फॉर पार्टिकल पी वेक्टर एंड वी वेक्टर आर ऑलवेज पैरेलल टू ईच अदर. फॉर कंप्यूटिंग टोटल एंगुलर मोमेंटम ऑफ द होल रिजिड बॉडी वी ऐड अप द कंट्रीब्यूशन ऑफ ईच पार्टिकल ऑफ द बॉडी दैट समेशन इज एल आई वेक्टर.
एलआई में तो क्या था, एलजेड और ओसीएम भी था ना, एल का पूरा फॉर्मूला दिख रहा है, एलजेड लेना है और क्या लेना है, ओसीएम भी, तो सबका समेशन होगा टोटल फाइंड करने के लिए। जैसे इसके आगे समेशन लगा, एलजेड के आगे भी समेशन लगेगा और उसी क्रॉस फैमिली के आगे भी क्या लगेगा, समेशन। और ए कंपोनेंट और कुछ नहीं, कौन सा कंपोनेंट है, परपेंडिकुलर, और जेड वाला मतलब पैरेलल, सो वी डिनोट एल परपेंडिकुलर एंड एल जेड कंपोनेंट ऑफ द एल वेक्टर रिस्पेक्टिवली परपेंडिकुलर टू द जेड एक्सिस एंड अलोंग द परपेंडिकुलर वाला एक्सिस को परपेंडिकुलर है, और जो अलोंग है मतलब कि डायरेक्शन में है वो कौन सा है, एल जेड। तो ए फर्स्ट कंपोनेंट एल जेड प्लस सेकेंड कंपोनेंट एल परपेंडिकुलर, नाउ वेयर एल परपेंडिकुलर इक्वल्स टू समेशन ओसी वेक्टर क्रॉस एम बी वेक्टर, वेर एम एंड वी, एम एंड वी आर द रिस्पेक्टिवली एम फॉर मास, वी फॉर वेलोसिटी ऑफ विच पार्टिकल, आई पार्टिकल, एंड सी आई इज द सेंटर ऑफ द सर्कल विच इज डिस्क्राइब बाय द पार्टिकल। तो एल परपेंडिकुलर के बारे में समझा दिया, अब कौन सा बाकी, एल जेड बोलो फटाफट यहाँ से, कौन सा बाकी, उसमें क्या है, समेशन एल आई जेड, बोलिए समेशन एल आई जेड। अभी यही एल आई जेड आपने क्या फाइंड किया था, आगे ये रहा एम आर स्क्वेयर ओमेगा के कैरेट, आपने किया था एम आई आर आई स्क्वेयर ओमेगा के कैरेट, बट आप ओमेगा को बाहर निकाल लो, तो अब समेशन के साथ कौन बचा, और समेशन एम आई आर आई स्क्वेयर को क्या बोलते हैं, आई, क्या बोलते हैं, आई इनर्शिया, क्लियर, तो आई ओमेगा के कैरेट। लास्ट स्टेप फॉलोइंग, सॉरी लास्ट स्टेप फॉलोस इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ आई पार्टिकल फ्रॉम द एक्सिस इज आर आई,